लगता है कि हम गिर जाएंगे, खड़े रहेंगे, अगर बगैर सपोर्ट के अगर हम खड़े रहेंगे तो गिर जाएंगे। ऐसा भी जो है एक सिम्टम या फिर कंडीशन को ऐसे लगता है कि जो घुटने हैं, जो नी है, बहुत ज्यादा देर बैठे, बहुत ज्यादा देर चले, अचानक ऐसे लगता है कि वो लॉक हो चुका है, हिल नहीं सकते। ऐसी भी सिचुएशन कुछ कुछ लोगों में। इसके मैनेजमेंट की अगर मैं बात करूं तो रिप्लेसमेंट सर्जरीज रहती है ऑब्वियसली, बट आज हम कुछ नॉन सर्जिकल, मतलब कुछ ऐसी चीजें जो आप कर सकते हो बगैर सर्जरी के। अगर स्टार्टिंग है आपकी, तो ये चीजें अगर आप फॉलो करें तो मे बी थोड़ी सी आपको इसमें हेल्प मिल सकती है। सबसे यूजफुल अगर मैं इसमें कहूंगी इस कंडीशन में, तो वो है फिजिकल थेरेपी, फिजियोथेरेपी। ठीक है, अगर ये आप कंटिन्यूसली रेगुलर सेशंस करते हो, ठीक है, और आपका जो पेन है या फिर जो कंडीशन है ये अभी